दोस्तों आपका स्वागत है एक और नई वीडियो नए टॉपिक के साथ। ये ब्लूटूथ स्पीकर आया है फ्रेंड्स। ये कस्टमर बोल रहे हैं कि ये ऑन नहीं हो रहा है और ये चार्जिंग पिन बदलवाए थे फ्रेंड्स और ये चार्ज भी नहीं हो रहा। अगर ये चार्ज नहीं होगा तो ये ऑन कहाँ से होगा। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे फ्रेंड्स। अगर आप लोग ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑन कर दे, ताकि तो मैं सबसे पहले इसको ओपन कर लूँगा। ये फ्रेंड्स में कुछ नहीं, इसे रखते हैं साइड में। जब ये खराब हो चुका है तो इसे मैं निकाल दूंगा यहाँ पे। और ये एंटीना का वायर था अपने इसे साइड में रखते हैं। और ये ब्लूटूथ का दो इसे मैं खोल लेता हूँ बैटरी का। और स्पीकर के वायर भी मैं डिस्कनेक्ट कर दूंगा यहाँ पे। उसके बाद फ्रेंड्स ये है एक चार्जिंग, ये देख सकते हैं। ये उसके बाद फ्रेंड्स मैं इसे यहाँ पे और एक यहाँ कटिंग किया है फ्रेंड्स। हम इसे यहाँ पे जोड़ देंगे। ये माइनस हो जाएगा फ्रेंड्स, ग्राउंड में ये प्लस हो जाएगा। हम दो वायर फोल्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये प्लस हो जाएगा फ्रेंड्स और यहाँ पे जो है ये माइनस हो जाएगा। प्लस माइनस में जोड़ लेता हूँ अच्छी तरीके से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये मैंने कनेक्शन कर दिया, ये देख सकते हैं आप। बैटरी का वायर है फ्रेंड्स, बैटरी का चार्जिंग करेगा तो मैं लगा दूँगा। सोल्डिंग वायर की सहायता से मैं यहाँ पे इसे कटिंग कर देता हूँ पहले। तो यहाँ पे जो है यहाँ पे पीक माइनस जो लिखा हुआ है तो वहाँ पे मैंने ब्लैक वायर जोड़ दी है। और ये एसपी जो कलर लिखा हुआ मतलब ये है स्पीकर का कलर, यहाँ मैंने जोड़ दिया है जो और अच्छी तरीके से। उसके बाद मैंने लगा दिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये हो चुका है। उसके बाद हम इसे अच्छी तरीके से यहाँ पे घुसा के कर लेंगे। ये हो चुका है फ्रेंड्स। ये जो ब्लैक वाला आपको दिख रहा है ये एमसी रेफरेंस, मैंने एमसी को अच्छी तरीके से लगा दिया ताकि ये बाहर ना निकल पाए। चार्ज में लगा कर दिखाता हूँ फ्रेंड्स आपको। तो ऑन करते हैं। Welcome to Bit Music World. The Bluetooth device is ready to connect. The Bluetooth device is ready to pair. अब कनेक्ट करते हैं हम ब्लूटूथ से। Connected. अरे लागिया हमके बहती मान ले बनल चाहतिया श्रीमती बनल चाहती के देवता हो।
तो ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि मेरे वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं किसी नए वीडियो और नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।